वीडियो देखो, उसके बाद इसका फनी कमेंट पढ़ते हैं। Dame un grr, ¿Un qué? un grr. ¿Un qué? Dame un tu ta ta tu ta tu tu. Ok. Dame un grr, ¿Un qué? un grr, ¿Un qué? ¿Un qué? un grr. ¿Un qué? तो चलिए शुरू करते हैं। फुटबॉल खेलने के लिए मेसी को बुलाना पड़ेगा। मुझे मालूम था कि ये अचानक से अपना हिमालय दिखाएगी। आपके दूध तो मस्त बड़े बड़े हैं, आओ दबा देता हूँ। रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। ऐसी ही और वीडियो देखना है तो कमेंट कर देना, ज्यादा फनी कमेंट को मैं पिन कर दूंगी।